ये देखो बच्चों, ऑयल टैंकर। ये देखो, ये तो बाइक लग रहे। अरे ओ नो, ये क्या? ये देखो, ये बाइक तो छोटे बच्चे के ऊपर चढ़ा दिया। अरे बाइक तुम कैसे चलाते हो? देख के नहीं चला सकते? देखो बच्चे के पैर में चोट लग गई। ओहो, बच्चे तो बहुत रो रहा है। अब क्या होगा? अभी तो इसको हॉस्पिटल लेके जाना पड़ेगा। चलो चलो, कुछ ढूंढते हैं, कुछ मिलता है कि नहीं हमें। अरे ये देखो, हमें एक ट्रक मिल गए। चलो इसको इसमें बैठा के बच्चे को लेके चलते हैं। जल्दी जल्दी चलो। ओहो, बच्चे को बहुत ज़ोर से चोट लग गई। अभी इनको हॉस्पिटल लेके जाना पड़ेगा। चलो चलो चलो, जल्दी चलो। हाँ, हम हॉस्पिटल आ गए। चलो जाओ, यहाँ पे तुम इलाज कर लो अपना, ठीक है। और ये देखो, यहाँ पे तो एक कार भी है। चलो तुम भी जाओ, आराम से जाना। ये देखो, ये बाइक ने बच्चे को एक्सीडेंट कर दिया था। चलो आराम से जाओ। ओहो, ये देखो बच्चों, ये देखो, ये एक रेड कलर की ट्रैक्टर और साथ में क्या है? अरे ये तो एक साइकिल लग रहा है। शायद ये पंक्चर हो, इसलिए इस ट्रैक्टर साइकिल को लेकर जा रहे हैं। चलो चलो, हम पहुंचा देते हैं इनको। अरे ये क्या? ये तो एक मेट्रो ट्रेन लग रहा है। देखो, ओ नो, ये देखो, ट्रेन के सामने दो छोटे बच्चे आ गए। अरे बच्चे, ऐसे ट्रेन के सामने नहीं आना चाहिए। तुम साइड हो जाओ। जाओ, ट्रेन को जाने दो। अरे ये क्या? ये देखो, एक बच्चे पड़े हैं और एक बच्चे रो रहा है। बच्चे के टोपी भी गिरा दिया। ये किसने किया? देखते हैं। ओह माय गॉड, ये देखो, यहाँ पे एक शेर, एक भालू, एक टाइगर, इन्होंने बच्चे को डरा दिया, बच्चे के ऊपर अटैक कर लिया। चलो, हमें आयरन मैन और स्पाइडरमैन को बुलाना पड़ेगा इनको सबक सिखाने के लिए। चलो आयरन मैन, आ जाओ जल्दी जल्दी। ये देखो, आ गए हमारे आयरन मैन। और ये देखो, ये है स्पाइडरमैन। स्पाइडरमैन भी आ गए। चलो अभी इस जंगली जानवर को सबक सिखाते हैं। डिशुम डिशुम डिशुम। ये देखो बच्चे, इन स्पाइडरमैन और आयरन मैन ने सब जंगली जानवर को मार दिया। अब तुम घर जा सकते हो। चलो, मैं तुमको घर पहुंचा देती हूँ। चलो चलो। ये देखो, बच्चे घर के सामने आ गए। अब अभी तुम यहाँ पे खेलो, ठीक है, और इधर उधर मत जाना। ओहो, ये देखो बच्चे, मोर अपने बच्चे को लेकर कहीं जा रहा है। देखो तो कितनी सुंदर है ये मोर। चलो हम इसको थोड़ी दूर पहुंचा देते हैं। चलो ठीक है, तुम यहाँ ही रहो अपने बच्चे के साथ। अरे ये क्या? ये देखो, एक कछुआ। देखो कितनी सुंदर है ये कछुआ। और ये क्या? ये तो एक तोता लग रहा है, पिंक कलर की। बहुत अच्छे हैं ये तोता। ये देखो, पेड़ में चढ़े हैं। और ये क्या है? ये तो एक बिल्ली लग रहा है, छोटा सा, बहुत प्यारा सा बिल्ली है बच्चों। देखो, सुंदर है। ओहो, ये देखो, यहाँ पे तो और एक बिल्ली है, ऑरेंज कलर की। अच्छा, ये दोनों एक साथ बातें कर रहे हैं। ठीक है, तुम इधर आ जाओ इस बिल्ली के पास। चलो अभी दोनों बैठ के बातें करो, ठीक है। ओह, ये देखो, इस पेड़ के ऊपर एक बंदर भी चढ़े हैं। कितनी ऊपर! बंदर भाई, यहाँ पे चढ़ के तुम क्या कर रहे हो? अच्छा, खाना ढूंढ रहे हो तुम? ठीक है, तुम खाना ढूंढो अभी। ये देखो कितनी सुंदर है ये। ओहो, ये क्या? देखो, ये कितने सुंदर सुंदर कार के ऊपर कीचड़ लग गई बच्चे। देखो कितने सारे कार है ये। चलो इसको अभी साफ करना पड़ेगा। चलो सबको उठा लेते हैं। ये देखो, यहाँ पे तो एक डंपर ट्रक भी है। चलो हम इसके ऊपर ही उठा लेते हैं। चलो चलो। ये देखो, छी छी, कितने सारे कीचड़ लग गए। चलो इसको अभी साफ करना पड़ेगा। ये देखो, ये है वाइट कलर की एक कार, ये है पिंक कलर की। चलो सबको रख देते हैं। और ये है ग्रीन कलर की। चलो, और एक है, चलो ये भी, इसको भी ले लेते हैं। चलो। ओ वाह, यहाँ पे देखो तीन बाइक खड़े हैं, एक पिंक कलर, एक ग्रीन और एक वाइट कलर की। बहुत बढ़िया बाइक है। चलो बच्चों, इसको हम ले लेते हैं। चलो।